अम्मा, ये बार बार मैं रगड़ता हूँ इसको, ये मेल जाता ही नहीं है। मशीन में कौन सा पाउडर डाला था? ये वाला। वॉशिंग मशीन का स्पेशलिस्ट घड़ी मशीन वॉश डाल। घड़ी मशीन वॉश। पता नहीं ये लड़का कब बड़ा होगा। ये मशीन में ही कपड़ों से मैल को आसानी से खींच निकाले ताकि आपको मिले एफर्टलेस धुलाई। अम्मा, ये जितना भी मैल था ये एकदम क्लीन हो गया। तू तो एकदम जीनियस है, जीनियस। अब पता चला तुझे। घड़ी मशीन वॉश पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें।